एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो आज है मंडे एंड अभी मंडे के 11:30 बज रहे हैं। तो मैं सो के उठी, फिर ब्रश करके बैठी थी। तो मम्मी ने कहा कि तुम बैठी हो खाली खाली, तो आज फ्रिज साफ़ कर दो, मैं तब तक दूसरा काम करती हूँ। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं इसे कैसे साफ़ कर रही हूँ। चलो चलो चलो, आ गई हूँ एंड मैंने फ्रिज से सारे स्टफ्स निकाल लिए हैं। आधे टेबल पे रखे हैं, आधे किचन में मैंने पहुँचा दिए हैं। तो अभी मैं फ्रिज साफ़ करूँगी। तो मैं आपको फ्रिज के अंदर खोल के दिखाती हूँ अभी। तो देख सकते हो मैंने फ्रिज पूरा खाली कर दिया है। तो ये सब मुझे साफ़ करना है। तो रेफ्रिजरेटर में जो है वो निकालना बाकी है, तो इसको मैं अभी निकाल के फिर साफ़ करना स्टार्ट करूँगी। तो मैं फ्रिज साफ़ करने के लिए एक लिक्विड बनाई हूँ। इसमें मैंने डाला है 1 स्पून करीब विनेगर और बेकिंग सोडा और विम लिक्विड डाला है इसमें मैंने। इससे फ्रिज साफ़ करने से क्या होता है ना, विनेगर और बेकिंग सोडा में जर्म्स तो मिटते ही हैं और साथ में स्मेल भी अच्छा होता है। क्योंकि हम लोग फ्रिज में खाना वगैरह रखते हैं, सब्ज़ी वगैरह, तो स्मेल अच्छा लगता है ना, इसीलिए हम लोग बेकिंग सोडा, विनेगर, विम लिक्विड यूज़ किए हैं मैंने।
तो ये सब मैंने साफ़ करके रखा है, इसको मैं अभी फ्रिज में लगाऊंगी। तो चिकन और फिश मैंने फ्रिज में भी रख दिया है, क्योंकि इसको जल्दी रखना ज़रूरी है, क्योंकि ख़राब हो जाएगा नहीं तो हो गया। तो मम्मी दूसरा काम कर रही थी, तो मैंने सोचा थोड़ा मैं भी मम्मी का थोड़ा हेल्प कर दूँ फ्रिज में। और जैसे कि आपने देखा कि मैंने अकेले नहीं किया, मम्मी ने मुझे थोड़ा हेल्प किया फ्रिज साफ़ करने में, क्योंकि अब तक जब भी फ्रिज साफ़ किया है तो मम्मी ने किया है, मैं उनको बस देखती थी, सीखती थी। तो आज मैंने पहली बार ट्राई किया एंड इसलिए मम्मी ने, अब मैं कर तो रही थी लेकिन बीच बीच में लाइक मम्मी थोड़ा सा हेल्प कर दे रही थी। सो अभी हम लोग का खाना हो गया एंड मैं बालकनी में खड़ी हूँ। तो मम्मी ने सब ब्लाउज़ अपना धो के सुखाया है, देख रही थी सूखा है कि नहीं सूखा है, थोड़ा बहुत भीगा है। तो अभी सोने जा रही थी तो मम्मी ने मना किया कि मत सो, क्योंकि अभी सो जाती हूँ ना तो फिर रात को नींद नहीं आता है, इसलिए थोड़ा सा कपड़ा देखूँगी, फिर ऐसे बातें करेंगे मम्मी से थोड़ा सा। तो चलिए क्या कर रहे हैं। तो आज के लिए वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, बाय।